बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वॉशिंग मशीन, जो कपड़े धोने की मशीन आती है, उसमें कपड़ा डालकर धोते हैं। इससे कपड़ा पाक रहेगा या नापाक होगा, क्या हुक्म है? कपड़ा अगर नापाक था पाक हो जाएगा या नहीं? जो कपड़े पाक थे उनको डालने का क्या हुक्म है? सब इंशाअल्लाह मुकम्मल तफसील से बताऊंगा। आप अगर देखना चाहें तो मुहक्कक व मुदल्लल जदीद मसाइल जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 108, किताबुन नवाजिल जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 39 खोलकर देखिएगा। अब मसला क्या है ज़रा समझिए। अगर आपके कपड़े बिल्कुल पाक थे, बिल्कुल पहले से पाक हैं, तो आप अगर उस पर धोते हैं, धोना बिल्कुल जायज़ है और धोने से आपके कपड़े नापाक नहीं होंगे। पाक थे तो पाक ही रहेंगे। हाँ, इतना है कि पानी वगैरह जो उसमें है वो सब पाक हो, एक अलग मसला है, ठीक है। अगर कपड़े नापाक हों, पाक न हों, तो फिर दो तरीका है, मैं वो आपको बताऊंगा क्या करेंगे आप। जो कपड़े नापाक हैं पाक है दोनों मिले हुए थे, जो पाक कपड़े हैं उनको अलग से धो दीजिए, ठीक है, बिल्कुल अच्छी तरह से उनको अलग से धो लीजिए ताकि वो पाक थे तो पाक ही हो जाएं, बिल्कुल कुछ उसमें शक व शुबा न रहे। जो उसमें नापाक कपड़े आप अलग से रख दिए होंगे, अब उस नापाक कपड़े को एक साथ धोइए। पाक कपड़ा अलग, नापाक कपड़ा अलग धोइए। जो नापाक कपड़ा धोएंगे आप, उस नापाक कपड़े को धोने में ऐसा करिएगा कि एक मर्तबा अच्छी तरह से धो दीजिएगा, उसमें अच्छी तरह से साफ कर दीजिएगा। जो उसमें गंदगी वगैरह हो, निजासत वगैरह लगी हो, नापाकी लगी हो, उसको आप अच्छी तरह से साफ कर दीजिए। उसमें 3 मरतबा धोकर वॉशिंग मशीन में अच्छी तरह से घुमा दीजिए, घूमने वाला होता है वो, घुमाकर उसको साफ कर दीजिए। एक मरतबा बिल्कुल अच्छी तरह से सुखा दीजिए, पानी वगैरह उससे खत्म कर दीजिए। फिर दोबारा पानी डालिए, फिर अच्छी तरह से उसको घुमाइए, अच्छी तरह से धोइए। 2 मरतबा इस तरह करेंगे, फिर उसको सुखा देंगे, निचोड़ देंगे या हाथ से। ये जो हो गया दूसरी मरतबा। फिर तीसरी मरतबा इसी तरह करेंगे। अब 3 मरतबा धोकर जब वो आप निचोड़ देंगे, सुखा देंगे, मुकम्मल सूखना भी ज़रूरी नहीं है, सिर्फ वो जो है आप निचोड़ कर उसका पानी बंद कर देते हैं टपकना, तो ऐसी सूरत में वो कपड़ा आपका पाक हो गया। यहाँ ये कुछ लोग समझते हैं जो नापाक कपड़ा है जब तक वो सूखता नहीं है तब तक नापाक रहता है। गलत बात है, ऐसी बात नहीं है। नापाक कपड़े को आप धो लेते हैं, धोने के बाद उसमें निजासत खत्म हो गई, उसमें जो नापाकी लगी थी वो दूर हो गई। अब वो सूखना ज़रूरी नहीं है, गीला रहेगा तब भी कपड़ा आपका पाक है, सूखना ज़रूरी नहीं है। अच्छा, ये तो एक तरीका था कपड़ा धोने का। दूसरा तरीका ये है कि जो पाक कपड़े थे, नापाक कपड़े थे, ठीक है, इन दोनों को आप एक साथ धो रहे हैं, इसमें भी वही करना पड़ेगा इन कपड़ों को, क्योंकि जो पाक कपड़े थे जब उनको धोएंगे, ज़रा मैं समझा देता हूँ यहाँ पर अच्छे से आपको। जो पाक कपड़े थे उनको 3 मरतबा धोने की ज़रूरत नहीं है, वो तो किसी तरह आप धोकर 1 मरतबा धोकर निचोड़ कर रख देंगे, वो तो पाक ही है पहले से, नापाक की बात ही नहीं है। लेकिन अगर पाक नापाक दोनों एक साथ धो रहे हैं, एक है दोनों को अलग अलग धोना, वो तो बता दिया मैं आपको। यहां आप दोनों को एक साथ वॉशिंग मशीन पे डाल रहे हैं। अब ऐसी सूरत में शरई हुक्म यह है कि उन तमाम कपड़ों को फिर आपको जो है एक मरतबा धोंगे, निचोड़ेंगे, पानी उससे खत्म निकाल देंगे, खत्म कर देंगे, फिर दोबारा पानी डालेंगे, फिर करेंगे। यानी नापाक कपड़े के साथ पाक कपड़ा जो है पानी पे मिलाकर डाल दिए थे। अब इससे यह हुआ कि वो जो पाक कपड़े थे वो भी नापाक हो गए। अब इसकी वजह से आपको तमाम कपड़ों को फिर 3-3 मरतबा निचोड़ कर धोना पड़ेगा। यह हो गया दूसरा तरीका। इस तरह 3 मरतबा कर देंगे तो फिर वो सब पाक हो जाएगा। एक और तरीका बाज़ किताबों में मिलता है, मैं तरीका क्या है उसी में ज़रा आगे पीछे किया गया है वो बता देता हूँ आपको। वो ऐसे है कि जो नापाक कपड़े हैं आप उनको किसी अलग से बाल्टी वगैरह पे, अलग किसी जगह पे जहाँ नापाकी लगी है जानते होंगे, उसको अच्छी तरह से धोकर साफ कर दीजिए। फिर उसके बाद सारे, क्योंकि जब उसको साफ कर देंगे तो वो कपड़ा जहां नापाकी लगी थी, मैंने एक वीडियो डाली है, लोग समझते हैं कि कपड़े पे कहीं नापाकी लग गई, यहां पर नापाकी लग गई मिसाल के तौर पे, अब पूरा कपड़ा नापाक हो गया। गलत है। जितनी जगह पे नापाकी लगती है उतनी जगह नापाक होती है। तो अगर आपको पता है कि कहां पर नापाकी लगी है, उसी को आप लोटे वगैरह से, बाल्टी वगैरह पे अच्छी तरह से धो दीजिए, या फिर जो है किसी तरह उसको साफ कर दीजिए। उसके बाद आप सारे वो कपड़े पाक हो गए, तो अब सारा कपड़ा पाक हो गया, एक साथ डालकर धो सकते हैं वॉशिंग मशीन पे। ये भी एक तरीका है। बहरकैफ वॉशिंग मशीन पे कपड़ा धोना बिल्कुल जायज़ है, और नापाक कपड़े को धोने का क्या तरीका है वो मैंने आपको बताया है। ऐसा हो सकता है इस तरह की वीडियो इतनी तफसील के साथ आपको न मिले, इसीलिए मैं आपसे ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ, क्योंकि आज हर एक घर में जो ज़रा से मिडिल क्लास के आदमी होते हैं, जो हाई क्वालिटी के हैं, वो ज़्यादा पैसे वाले, उनके घर में तो वॉशिंग मशीन होता ही है। लेकिन जो ज़रा से हैसियत वाले होते हैं वो भी अपने घर पे जो है वॉशिंग मशीन ज़रूर रखते हैं और अपनी बेटियों को देते भी हैं। इसीलिए ये मसला मैंने बताया, इतना आम करें
کہ ہر ایک مسلمان تک یہ مسئلہ ضرور پہنچے، تاکہ وہ جو غلط باتیں، جو غلط چیزیں، جو کس طرح پاک کیا جائے، کیا کیا جائے، نہیں کیا جائے، وہ سب ان کو پتہ چل سکے آپ کے ذریعہ، اور آپ کو بھی اس کے انشاءاللہ ثواب ملے گا۔ اللہ سے دعا کریں اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا